अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं आपको सिखाऊंगा कि रूबिक क्यूब कैसे सॉल्व करते हैं। ठीक है, बहुत ही इजी वे में आपको इंशाल्लाह बहुत आसानी से इसकी समझ आ जाएगी। लेकिन शर्त यह है कि आपने ये वीडियो पूरी देखनी है। ठीक है, और मेरी बातों को गौर से सुनना है। ठीक है, कोई भी स्टेप आपने मिस नहीं करना है। ठीक है, अगर ज़रा सा भी कोई आपने स्टेप मिस कर दिया तो आपको इसका समझ नहीं आएगी। ठीक है, तो उसको समझने के लिए सबसे पहले आपको पीसेस का पता होना चाहिए। ठीक है, इसके अंदर सबसे पहले ये मेन पीसेस जो होते हैं ना, ये सेंटर पीस होता है। यहाँ पे ये सेंटर पीस जो है ना ऑरेंज कलर का है, यहाँ पे ये सेंटर पीस है ग्रीन कलर का है, यहाँ पे सेंटर पीस येलो कलर का है। ठीक है, इसी तरीके से यहाँ पिंक कलर का है, यहाँ पे ब्लू कलर का है। ठीक है, तो यहाँ पे वाइट कलर का है। ये सेंटर पीस है, ये 6 सेंटर पीस इसके अंदर होते हैं। ये सेंटर पीसेस को सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंस इसलिए दी जाती है क्योंकि ये सेंटर पीस ही हमें बताता है कि ये वाली सारी जो है ना साइड है वो येलो कलर की होगी, क्योंकि ये येलो कलर का सेंटर पीस है। ये सेंटर पीस ऑरेंज कलर का है, तो यहाँ से हमें पता चलता है कि ये सारी साइड जो है ना वो ऑरेंज कलर की बनेगी। ठीक है, इसी तरीके से ये सारी साइड जो है ना वो ग्रीन कलर की होगी और ये सारी साइड जो है ना वो पिंक कलर की बनेगी। ठीक है, तो ये है जी सेंटर पीस। इसके अलावा बाकी पीसेस जो है ना, इसके अलावा ये एज पीसेस होते हैं डबल कलर। इसके अंदर 2 कलर होते हैं। ये एज पीस है, ये भी एक एज पीस है, इसके अंदर 2 कलर है। ये एज पीसेस है। ठीक है, ये एज पीसेस है। ये टोटल 12 एज पीसेस इसके अंदर होते हैं। ठीक है, ये 12 एज पीसेस होते हैं और इसके अलावा जो है ना 8 इसके अंदर कॉर्नर पीसेस होते हैं। इसे 3 कलर्स होते हैं इसके अंदर। 3 कलर जिसके अंदर होते हैं ये कॉर्नर पीस होते हैं और ये कॉर्नर के ऊपर होते हैं। ठीक है, ये एक कॉर्नर पीस है, ये भी एक कॉर्नर पीस है, ये कॉर्नर पीस है, ये कॉर्नर पीस है, ये कॉर्नर पीस है, ये कॉर्नर पीस है। ये थे इनके कॉर्नर सारे पीसेस के नाम और इनके कलर्स वगैरह। ठीक है, अब हम इसको देखेंगे। अब हम इसको देखते हैं कि हम इसको सॉल्व कैसे करते हैं। तो इसको समझने से पहले, आपको सॉल्व करने से पहले आपको पता होना चाहिए इसके अंदर 3 लेयर्स होती हैं। ये पहली लेयर है। ठीक है, और इसके अंदर ये नीचे वाली दूसरी लेयर है। ठीक है, और इसके बाद ये लास्ट वाली लेयर, ये थर्ड लेयर है। ठीक है, तो हम सबसे पहले फर्स्ट लेयर को सॉल्व करते हैं। यानी ये जो है ना, हम सबसे पहले ऊपर वाली लेयर को बनाते हैं। ऊपर वाली सारी वाइट कलर की होनी चाहिए और बाकी ये जो कलर सेम होने चाहिए। ठीक है, हम सबसे पहले फर्स्ट लेयर को सॉल्व करते हैं। फर्स्ट लेयर को सॉल्व करने के बाद हमारी बारी होती है सेकंड लेयर को सॉल्व करने की। तो उसके बाद नेक्स्ट स्टेप में हम दूसरी लेयर को सॉल्व करते हैं। ठीक है, नेक्स्ट स्टेप में हम दूसरी लेयर को, ये दरमियान वाली लेयर को सॉल्व करते हैं और तीसरे नंबर पे हम लास्ट वाली लेयर, थर्ड लेयर को सॉल्व करते हैं। तो ये 1 बाय 1 हम चलेंगे। तो सबसे पहले हम फर्स्ट लेयर को सॉल्व करेंगे। उसको कैसे सॉल्व करते हैं ये तरीका आज हम सीखेंगे। तो ये वाला जो है ना सेंटर पीस वाइट कलर का है, तो हमें पता चल रहा है कि ये वाली जो है ना सारी जो है ना वो लेयर जो है वो वाइट कलर की होनी चाहिए। ऊपर वाला जो सारे फेस जो है वो वाइट कलर का होना चाहिए। तो वाइट कलर के फेस बनाने के लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम जो है ना वो ट्राई करते हैं कि ये वाली जो चीज़ है वो वाइट कलर की हो। ठीक है, हमने यहाँ पे प्लस का निशान बनाना होता है। यहाँ पे वाइट होना चाहिए, यहाँ पे वाइट होना चाहिए, यहाँ पे वाइट होना चाहिए, यहाँ पे वाइट होना चाहिए और यहाँ पे भी वाइट होना चाहिए। ठीक है, तो उसको वाइट कलर, ये प्लस में हम वाइट कलर कैसे बनाते हैं, तो हम यहाँ पे देखें, ये एक प्लस यहाँ पे ऑलरेडी यहाँ पे वाइट है, लेकिन हम चेक करेंगे क्या ये अपनी करेक्ट पोजीशन पे है या नहीं है। तो इसके साथ वाला कलर चेक करेंगे। इसके साथ जो है ना वो ग्रीन कलर है, तो ये ग्रीन सेंटर पीस से मैच नहीं कर रहा है। तो इसका मतलब ये वाइट कलर तो है लेकिन ये अपनी एग्जैक्ट पोजीशन पे नहीं है। तो ये एग्जैक्ट पोजीशन पे कब होगा, जब ये ग्रीन अपने सेंटर पीस से मैच करेगा। तो हम इसको घुमाएंगे और यहाँ पे लेके आएंगे। अब ये वाइट कलर बिल्कुल करेक्ट और एग्जैक्ट पोजीशन पे है। इसी तरीके से हम यहाँ पे वाइट कलर लाएंगे, यहाँ पे भी इस तरीके से साथ वाला जो कलर है वो अपने सेंटर पीस से मैच कर रहा हो। ठीक है, तो कैसे करेंगे, इसके लिए आपने सबसे पहले नीचे वाली लेयर पे आना है। नीचे वाली लेयर पे एज पीसीज में कोई वाइट कलर मौजूद नहीं है, तो हम कोशिश करेंगे किसी तरीके से लास्ट वाली लेयर में यहाँ पे वाइट कलर लेके आएँ। ठीक है, हम यहाँ पे लास्ट वाली लेयर पे किसी तरीके से वाइट कलर लेके आएंगे। ठीक है, तो वाइट कलर लाने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे वाइट कलर तो है लेकिन ऊपर है, यहाँ पे भी ऊपर है, यहाँ पे भी ऊपर है। ठीक है, तो अगर यहाँ पे वाइट कलर ये भी आएगा, हम इसको क्या करेंगे, इसको घुमा देंगे। आसानी के साथ ये नीचे वाली लेयर में आ चुका है और इसके साथ जो पिंक कलर है वो पिंक कलर अपने सेंटर पीस से ऑलरेडी मिल रहा है, तो इसलिए हमें इसको मिलाने की ज़रूरत नहीं है। अब हम इसको क्या करेंगे, हम इसको ऊपर लेके जाएंगे। ठीक है, जब हम इसको ऊपर लेके गए हैं, ये देखें यहाँ पे भी ये वाइट कलर आ गया, यहाँ पे भी। अब हमारे पास ये 2 पीसेज हैं, यहाँ पे भी हम इसी तरीके से वाइट कलर का पीस लेके आएंगे, यहाँ पे भी। ठीक है, तो अब यहाँ पे वाइट कलर का पीस कैसे लेके आएंगे, अब यहाँ पे एक पीस है वाइट कलर का, तो हम देखेंगे, हम इसको पहले कोशिश करेंगे कि ये लास्ट लेयर में चला जाए, लेकिन इस दौरान ये वाइट कलर ख़राब हो चुका है। तो हम चाहते हैं कि ये वाइट कलर ख़राब ना हो, तो हम क्या करेंगे, ये जो है ना पीस जो है ना वाइट कलर, इसको थोड़ा सा साइड पे ले जाएंगे। ठीक है, और इसको वापस रिटर्न कर देंगे। इससे ये हुआ कि हमारे पास वाइट कलर तो नीचे आ गया और ऊपर वाला वाइट कलर ख़राब भी नहीं हुआ। ठीक है, अब इस वाइट कलर के साथ क्या है, ब्लू कलर ऑलरेडी अपने सेंटर पीस से मिल रहा है। अगर नहीं मिल रहा है तो हमें इसको मिलाना पड़ेगा। ठीक है, अब हम इसको क्या करेंगे, ऊपर घुमाएंगे और ये अपनी पोजीशन पे आ चुका है। यहाँ पे भी वाइट कलर आ गया, यहाँ पे भी वाइट कलर, यहाँ पे भी। अब यहाँ पे हमने वाइट कलर लेके आना है।
ठीक है। यहाँ पे हम वाइट कलर ले आएंगे तो हमारे पास प्लस मुकम्मल हो चुका होगा, ठीक है। एक वाइट कलर हमें और चाहिए, वाइट कलर का एज पीस कहाँ पे है जी, यहाँ पे है, ठीक है। हम सबसे पहले इसको नीचे लेके आएंगे, लेकिन जैसे ही हम इसको नीचे लेके आने की कोशिश करते हैं तो ऊपर वाला वाइट कलर ख़राब हो जाता है। तो हम क्या करेंगे, इसको नीचे लाने के बाद थोड़ा सा घुमा देंगे ताकि अपनी पोजीशन चेंज कर ले, और इसकी पोजीशन को दोबारा रीसेट कर देंगे, अपनी पहले वाली पोजीशन पे ले आएंगे। इससे क्या हुआ, हमारा वाइट कलर ख़राब भी नहीं हुआ और ये भी वाइट कलर नीचे आ चुका है, ठीक है। तो यहाँ पर भी इत्तेफाक ये हुआ कि ये हमारा ऑरेंज सेंटर पीस से मैच कर गया, ठीक है। अब हम इसको क्या करेंगे, वापस अपनी ऊपर वाली पोजीशन पे ले जाएंगे। देखें जी, हमारे पास प्लस मुकम्मल हो चुका है, ठीक है। ये देखें, नेक्स्ट हमारा स्टेप है कि हमने कॉर्नर पीसेस को सेट करना है। इन कॉर्नर पीसेस के ऊपर हमने यहाँ पे भी वाइट कलर लेके आना है, यहाँ पे भी वाइट कलर लेके आना है, ऊपर और लेफ्ट पे भी वाइट कलर लेके आना है। इन चारों जगहों पे हमने वाइट कलर लेके आना है। तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, तो हमें उसके लिए क्या करना पड़ेगा, हमें लास्ट लेयर में देखना है। लास्ट लेयर में फ्रंट के ऊपर ये यहाँ पे हमें वाइट कलर नज़र आ रहा है, इस तरीके से ये वाइट कलर नज़र आ रहा है, ठीक है। हमने कोई सा एक वाइट कलर सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। तो हमने इसको ऊपर कैसे लेके जाना है उसको देखना है। तो सबसे पहले ये आपने याद रखना है कि ये वाइट कलर लास्ट लेयर में होना चाहिए और फ्रंट वाली साइड पे, यहाँ पे नहीं होना चाहिए। यहाँ पे फ्रंट वाली साइड या तो यहाँ पे हो या फिर यहाँ पे हो, ठीक है। तो हम इसको ऊपर कैसे लेके जाएंगे वो आपने तरीका सीखना है, ठीक है। अब इसके साथ कौन सा कलर है, वाइट के साथ पिंक कलर है। पिंक कलर को सबसे पहले हम मिलाएंगे उसके सेंटर पीस से। तो यहाँ ब्लू है, हम इसको इस तरफ घुमाएंगे तो यहाँ पे ये पिंक कलर के सेंटर पीस के साथ मैच कर चुका है। इसके बाद आपने क्या करना है, मैच करने के बाद आपने देखना है कि ये पिंक कलर, ये सेंटर पीस जिसके साथ ये मैच कर रहा है, ये राइट साइड पे है तो हम इसको लेफ्ट पे घुमाएंगे। अगर ये लेफ्ट पे मैच कर रहा होता है, यहाँ पे वाइट पीस होता है, तो हम इसको इस तरफ घुमाते हैं, राइट साइड की तरफ, ठीक है। तो अब हम इसको लेफ्ट साइड की तरफ घुमाएंगे, एक बार घुमाएंगे, इसको हम नीचे लेके आएंगे, इसको हम वापस लेके जाएंगे, ठीक है, और दोबारा इसको ऊपर टर्न कर देंगे तो ये वाइट कलर ऊपर आ चुका है, ठीक है। इसी तरीके से हमने बाकी कलर्स को भी, यहाँ पे इस वाइट कलर को भी ऊपर लेके जाना है, बाकी ये वाले कलर्स इनको भी ऊपर लेके जाना है। तो उसके लिए भी वही सेम स्टेप है। इसके साथ ग्रीन है तो हम सबसे पहले इसको ग्रीन सेंटर पीस के साथ मैच करेंगे, ठीक है। तो ये ग्रीन सेंटर पीस के साथ मैच कर चुका है, ठीक है। अब हम इसको ऊपर लेके जाएंगे। ऊपर ले जाने के लिए अब देखें, ये सेंटर पीस जिसके साथ ये मैच कर रहा है ये राइट साइड पे है, तो हम इसको लेफ्ट साइड पे घुमाएंगे, इसको नीचे लेके आएंगे, इसको वापस लेके जाएंगे और इसको दोबारा ऊपर कर देंगे तो ये भी अपनी पहले वाली पोजीशन पे आ चुका है। ये भी अपनी पोजीशन पे एग्जैक्ट सेट हो चुका है, ये भी। अब ये दो कलर रह चुके हैं। अब इन दो कलर्स को हमने कैसे सेट करना है, इन दो कलर्स को कैसे सेट करेंगे, तो इसके लिए भी हमने सेम वही स्टेप है। हम वाइट कलर है, यहाँ पे वाइट कलर के साथ कौन सा कलर है, ऑरेंज को ऑरेंज के सेंटर पीस से हमने मिलाना है। तो ये देखें जी, ऑरेंज के साथ ऑरेंज का सेंटर पीस मैच कर रहा है, ये राइट साइड पे, ठीक है। राइट साइड पे है तो हम इसको किस तरह घुमाएंगे, लेफ्ट साइड पे, इसको नीचे लेके आएंगे, इसको हम वापस लेके आएंगे और इसको दोबारा ऊपर कर देंगे। तो ये देखेंगे तीनों कलर्स, वाइट कलर्स अपनी पोजीशंस पे सेट हो चुके हैं। हमारे पास एक कलर रह चुका है, इसको हम सेट करेंगे, ठीक है। उसके लिए भी हम दोबारा देखेंगे, लास्ट लेयर में ये वाइट कलर है, इस वाइट कलर को हम यहाँ पे कैसे लेके जाएंगे। इसके साथ कौन सा ब्लू कलर है, ब्लू कलर को पहले ब्लू के सेंटर पीस के साथ मैच करेंगे, ठीक है। सेंटर पीस के साथ मैच करने के बाद इत्तेफाकन ये भी हमारे पास राइट साइड पर ही आ रहा है, ठीक है। तो राइट साइड पर आ चुका है, हम इसको लेफ्ट साइड पर घुमाएंगे, इसको नीचे लेके आएंगे, इसको वापस लेके आएंगे, इसको दोबारा घुमा देंगे। अब देखें जी, हमारे पास फर्स्ट लेयर जो है ना वो सॉल्व हो चुकी है, ठीक है। और फर्स्ट लेयर इस तरीके से सॉल्व हो चुकी है कि इसके साथ देखें, ये वाला जो है ना इसके साथ सेंटर पीस के साथ कलर मैच कर रहा है, और ये ग्रीन है, ग्रीन के साथ सेंटर पीस मैच कर रहा है, और यहाँ पे ऑरेंज सेंटर पीस के साथ कलर मैच कर रहा है, और ब्लू के साथ। तो इस तरीके से आपने फर्स्ट लेयर कंप्लीट कर लेनी है, ठीक है। अब बारी आती है हमारे पास सेकेंड लेयर की। सेकेंड लेयर बहुत ही ज़्यादा आसान है। फर्स्ट लेयर में थोड़ा सा जो है ना हमें समझना पड़ता है, चीज़ों को थोड़ा मुश्किल लगती है, लेकिन जो है सेकेंड लेयर है वो तो इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं करती। तो सेकेंड लेयर को हम कैसे सॉल्व करेंगे, सेकेंड लेयर को सॉल्व करने के लिए हमें जो है ना इसके बॉटम में जाना है। बॉटम में नीचे वाली सतह पे ये येलो कलर है, ठीक है। तो हमें प्लस में देखना है, प्लस में हमें ऐसा एज पीस ढूंढना है जिसके अंदर ये कलर ना हो, ये येलो कलर ना हो। जैसे इसके अंदर येलो कलर नहीं है, यहाँ पे भी येलो कलर मौजूद नहीं है, यहाँ पे येलो कलर है, इस पीस को हम नहीं लेंगे, यहाँ पे येलो कलर नहीं है, ठीक है। हम इन तीनों का पीसेस को सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। इनमें से आप कोई भी एक पीस ले सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखें, ये जो है ना ब्लू कलर है, ब्लू कलर सेंटर पीस ऑलरेडी मिल रहा है, ठीक है। अगर फ़र्ज़ करें ये वाला पीस है, इसके साथ मिल रहा है, ये वाला पीस होता, ठीक है। ये ग्रीन कलर है, ग्रीन कलर से ग्रीन कलर ना मैच कर रहा होता तो मैं इसको घुमा के पहले इसके साथ मैच कर लेता, ठीक है। तो आपने सबसे पहले इसको मैच करना है। मैच करने के बाद इसके साथ नीचे वाला कलर कौन सा है, ऑरेंज किस तरफ है, यहाँ पे पिंक है, यहाँ पे ऑरेंज है, ठीक है। लेफ़्ट साइड पे ऑरेंज कलर है, ठीक है। तो हमने क्या करना है, लेफ़्ट पे ऑरेंज है तो हम इसको किस तरफ घुमाएंगे, राइट साइड पे घुमाएंगे, और इसको वापस नीचे लेके आएंगे, इसको दोबारा वापस करेंगे और इसको दोबारा ऊपर ले जाएंगे, ठीक है। ऐसा करने से क्या हुआ, हमारे पास
जो है ना ये ऊपर वाला एक कॉर्नर पीस ख़राब हो चुका है। इसको हम सेट कैसे करेंगे? इसको पहले वाले तरीके से हम सेट करेंगे कि यहाँ पे हमारे पास ग्रीन के साथ ग्रीन मैच कर रहा है, तो हम क्या करेंगे, इसको लेफ़्ट पे घुमाएंगे, इसको नीचे लेके आएंगे, इसको वापस लेके आएंगे और इसको ऊपर ले जाएंगे। अब देखें ये हमारे पास सेकेंड लेयर का ये वाला पीस अपनी एग्जैक्ट पोजीशन पे आ चुका है। ठीक है, अब एक बार और समझ लेते हैं, आपको अच्छे तरीके से जो है ना आप समझ आ जाएगी। दोबारा एक बार देख लें तो अपने सबसे पहले लास्ट वाली लेयर में ऐसा पीस एज पीस ढूंढना है जिसके अंदर येलो कलर ना हो। ये देखें ये कलर है, इसके अंदर पिंक है और ग्रीन है। ठीक है, तो हम क्या करेंगे, पिंक को पहले पिंक के साथ मिलाएंगे। पिंक को पिंक के साथ मैच कर लिया हमने, और इसके साथ क्या है, ग्रीन। ग्रीन देखना है राइट पे है या लेफ़्ट पे, लेफ़्ट पे है, तो हम इसको राइट साइड पे घुमाएंगे, राइट साइड पे घुमाएंगे, इसको नीचे लेके आएंगे, इसको वापस लेके जाएंगे और इसको दोबारा ऊपर करेंगे। ऐसा करने से क्या हुआ, ये वाला पीस ख़राब हो चुका है, तो इसको हम पहले वाले तरीके से ही क्या करेंगे, हम इसको पहले वाले तरीके से ही जैसे हमने फर्स्ट लेयर में सॉल्व किया था, कैसे करना है। ये वाइट कलर है, वाइट के साथ पिंक के साथ मैच कर रहा है, तो हम क्या करेंगे, इसको राइट साइड पे घुमाएंगे, इसको नीचे लेके आएंगे, इस तरफ लेके जाएंगे, इस तरफ करेंगे, तो हमारे पास ये वाला पीस भी अपनी एग्जैक्ट पोजीशन पे आ चुका है। अब हमारे पास ये पीस रह गया और ये पीस रह गया। 4 पीस होते हैं एज पीस दूसरी लेयर में, तो हमने उन दोनों में से ये 2 सॉल्व कर लिए। ठीक है, अब इसको कैसे सॉल्व करना है, फिर वही तरीकेकार लास्ट लेयर में यहाँ पे हमने देखना है कि जिसमें येलो नहीं है, यहाँ पे येलो कलर नहीं है, ब्लू कलर है, ब्लू को पहले ब्लू के साथ मैच करेंगे। नीचे ऑरेंज है, ऑरेंज देखना है राइट साइड पे है, तो हम इसको लेफ्ट साइड पे घुमाएंगे, इसको नीचे लेके आएंगे, इसको वापस लेके आएंगे, ऐसे लेके आएंगे। ये पीस ख़राब हो गया, इसको सेट पहले वाले तरीके से ही कर लेंगे। ठीक है, लें जी, ये हमारा पीस सेट हो चुका है। अब हमारे पास सिर्फ ये एक पीस रह गया। फिर वही तरीकेकार, इसमें येलो कलर नहीं है, हम इसको पहले मैच करेंगे ब्लू को ब्लू के साथ। यहाँ पे पिंक है, पिंक इस तरफ है, तो हम इसको राइट साइड पे घुमाएंगे, इसको नीचे लेके आएंगे, इसको वापस लेके आएंगे, ऊपर लेके जाएंगे। ठीक है, ये कॉर्नर पीस ख़राब हो गया, इसको पहले की तरह हमने सॉल्व कर लिया। ठीक है, अब देखें जो हमारे पास फर्स्ट 2 लेयर जो है ना वो सॉल्व हो चुकी है। ठीक है, अब हम इसमें नेक्स्ट स्टेप में हम देखेंगे कि थर्ड लेयर, ये जो थर्ड लेयर है इसको सॉल्व करना थोड़ा सा ट्रिकी और मुश्किल होता है, इसको हम सॉल्व करना सीखेंगे। उसको कैसे सॉल्व करते हैं ये हम देखेंगे। तो अब हमारा टारगेट होगा इसकी ये ऊपर वाली थर्ड लेयर को सॉल्व करना। ठीक है, तो इसमें हमारे टोटल 4 स्टेप्स होते हैं। ठीक है, 4 स्टेप्स हमने किस तरह करने हैं, उसके लिए आपको लॉगरिथम समझना पड़ेगा। इसका एक लॉगरिथम होता है। ठीक है, तो फर्स्ट 2 लेयर्स में तो लॉगरिथम का इतना ज़्यादा इशू नहीं होता, लेकिन थर्ड लेयर को आप बगैर लॉगरिथम के जो है ना वो बहुत मुश्किल है कि आप इसको सॉल्व कर सकें। ठीक है, तो वो लॉगरिथम मैं कोशिश करूँगा कि स्क्रीन के ऊपर भी आपको शो होता रहे। ठीक है, साथ साथ मैं बताता भी जाऊँगा। ठीक है, आपने गौर से देखना है कि किस तरह मैं सॉल्व करता हूँ। ठीक है, तो लॉगरिथम को सबसे पहले हम लॉगरिथम को समझते हैं कि लॉगरिथम क्या होता है और उसको हम किस तरह अप्लाई करते हैं। ठीक है, लॉगरिथम दरअसल एक फार्मूला होता है। ठीक है, जो हम इस रूबिक क्यूब को सॉल्व करने के लिए इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, तो इस लॉगरिथम को समझने से पहले आपको कुछ इसके मेन बातों का पता होना चाहिए। सबसे पहले ये वाली जो इसकी लेयर है इसको हम बोलते हैं राइट लेयर। ठीक है, राइट लेयर, और इसको हम R से शो करते हैं। ठीक है, अगर हम इसको ऊपर की तरफ घुमाएंगे तो हम इसको R से रिप्रेजेंट करेंगे, और अगर हम इसको एंटी क्लॉकवाइज घुमाएंगे तो हम इसको R डैश से रिप्रेजेंट करेंगे। ठीक है, इसी तरीके से ये इसकी लेफ़्ट लेयर होती है। ठीक है, अगर हम इसको एंटी क्लॉकवाइज घुमाएंगे तो हम L डैश से रिप्रेजेंट करते हैं, और नीचे की तरफ घुमाएंगे तो हम इसको L से रिप्रेजेंट करते हैं। याद रखना है इसमें और राइट लेयर में और लेफ़्ट लेयर में थोड़ा सा ये डिफरेंस है। इसमें हम ऊपर की तरफ घुमाते हैं तो हम इसको R बोलते हैं। ठीक है, नीचे की तरफ घुमाते हैं तो R डैश बोलते हैं। इसमें हम ऊपर की तरफ घुमाते हैं तो L डैश बोलते हैं, नीचे की तरफ घुमाते हैं तो L बोलते हैं। ठीक है, क्योंकि ये लेफ़्ट पे है इसलिए। इसी तरीके से ये इसकी फ्रंट लेयर होती है जिसको हम F से रिप्रेजेंट करते हैं। ठीक है, अगर हम इसको क्लॉकवाइज घुमाएं तो हम इसको F से रिप्रेजेंट करते हैं, एंटी क्लॉकवाइज घुमाएं तो हम इसको F डैश से रिप्रेजेंट करते हैं। ठीक है, इसी तरीके से इसकी ये ऊपर वाली लेयर होती है। ठीक है, ये ऊपर वाली लेयर, इसको हम अगर क्लॉकवाइज घुमाएं तो हम U से रिप्रेजेंट करते हैं, और एंटी क्लॉकवाइज घुमाएं तो हम U डैश से रिप्रेजेंट करते हैं। ठीक है, इसी तरीके से ये नीचे वाली डाउन लेयर होती है। ठीक है, इसको हम अगर क्लॉकवाइज घुमाएं तो हम इसको D से रिप्रेजेंट करते हैं, एंटी क्लॉकवाइज घुमाएं तो हम इसको D डैश से रिप्रेजेंट करते हैं। ठीक है, ये थे जी आपको इसके जो है ना बेसिक जो है ना सिंबॉलिकल नोटेशन जो आपको याद होने चाहिए। एक बार दोबारा मैं इसको समराइज़ कर देता हूँ। R डैश, L डैश, L, U डैश, D और D डैश। ठीक है, F डैश। ठीक है, तो ये इसके सारे स्टेप्स हैं, ये आपको पता होने चाहिए। R क्या है, L क्या है, F क्या है और D क्या है। ठीक है, अब हम इसकी थर्ड लेयर्स को सॉल्व करने के लिए रेडी हो चुके हैं। तो देखिए गाइज, अब मैं आपको इसकी थर्ड लेयर बनाना सिखाऊंगा।
बहुत ही आसान और इजी वे में मैं कोशिश करूँगा आपको इसके सारे स्टेप समझ आ जाए, ठीक है। तो इसके टोटल 4 स्टेप्स हैं, ठीक है। तो थर्ड लेयर बनाने के लिए हमारे पास इसके टोटल 4 स्टेप्स होंगे। पहले स्टेप में हमने यहाँ पे प्लस का निशान बनाना होता है, ठीक है। हमारी कोशिश होती है कि यहाँ पे प्लस का निशान बन जाए। तो फर्स्ट स्टेप में हम यहाँ पे प्लस बनाएंगे। सेकंड स्टेप में हम क्या करेंगे, तो यहाँ पे ये जो सेंटर पीसेस हैं ये ऑरेंज कलर का है, तो हम यहाँ पे ऑरेंज कलर लाएंगे, इस पोजीशन पे हम ऑरेंज कलर लेके आएंगे। और यहाँ पे ब्लू कलर है तो यहाँ पे हम ब्लू कलर, मतलब कहने का यहाँ पे इन सेंटर पीसेस के कलर के साथ हम ये वाला जो है ना वो कलर मैच करेंगे, ठीक है। ये हमारा सेकंड स्टेप होगा। ग्रीन है तो यहाँ पे भी ग्रीन लेके आएंगे, तो ये हमारे पास सेकंड स्टेप होगा। थर्ड स्टेप में हम क्या करेंगे, इन कॉर्नर पीसेस को इनकी पोजीशंस के ऊपर लेके आएंगे, ठीक है। इन कॉर्नर पीसेस की पोजीशन के ऊपर इनको सेट करेंगे। और फोर्थ स्टेप में हम इन कॉर्नर पीसेस को टर्न करना सीखेंगे कि मिसाल के तौर पे यहाँ पे ग्रीन है, ये ग्रीन है, ऑरेंज है तो इसके अंदर ऑरेंज है, यहाँ पे येलो है तो यहाँ पे येलो है। तो ये कॉर्नर पीस अपनी पोजीशन पे तो मौजूद है लेकिन ये सही तरीके से ओरिएंट नहीं है। तो फोर्थ स्टेप में हम इसको क्या करेंगे, टर्न करके इसको एग्जैक्टली इसकी करेक्ट पोजीशंस के साथ इसको ओरिएंटेशन इसकी सेट करेंगे, ठीक है। तो ये हमारे पास टोटल 4 स्टेप। तो देखें, ये फर्स्ट स्टेप में हमने क्या करना है कि यहाँ पे प्लस का निशान बनाना है, ठीक है। तो उसके लिए हमारे पास लोगारिथम क्या है, वो लोगारिथम आपने सीखना है। लेकिन एक बात याद रखें कि ये लोगारिथम एक बार लगाने से यहाँ पे प्लस का निशान नहीं बनेगा, ठीक है। यहाँ पे हम क्योंकि सेंटर पीस सिर्फ येलो कलर एक ही है यहाँ पे सेंटर पीस के ऊपर, तो यहाँ पे हमें लोगारिथम 3 बार अप्लाई करना पड़ता है। अगर यहाँ पे एल शेप में इस तरीके से हमारे पास येलो कलर होता तो हमें ये लोगारिथम 2 बार अप्लाई करना पड़ता। अगर यहाँ पे येलो ये सेंटर लाइन सारी जो है ना वो सेंटर लाइन सारी येलो कलर की होती तो हमें ये लोगारिथम सिर्फ 1 बार अप्लाई करना पड़ता। तो यहाँ पे ये लोगारिथम हमें तकरीबन 3 बार अप्लाई करना पड़ेगा, ठीक है। तो देखें हम इस लोगारिथम को किस तरह लगाते हैं। सबसे पहले क्या है, F R U R डैश U डैश और F डैश। देखें, एक बार हमने लोगारिथम अप्लाई किया तो यहाँ हमारे पास यहाँ पे एल शेप बन चुकी है। और यहाँ पे आपने एक बात याद रखनी है कि ये जो एल शेप है वो इस पोजीशन पे आपके सामने मौजूद होनी चाहिए, ठीक है। अगर ये इस तरह है तो ये इसकी पोजीशन सही नहीं होगी। इस तरीके से है तो यहाँ पे भी इसकी पोजीशन सही नहीं है। इस तरीके से आप दोबारा लोगारिथम अप्लाई नहीं कर सकते। आपने सिर्फ इसको इस पोजीशन में रखते हुए दोबारा इसी लोगारिथम को अप्लाई करना है, ठीक है। देखिए, F R U R डैश U डैश और F डैश, ठीक है। अब हमने इस लोगारिथम को 2 बार अप्लाई किया है लेकिन अभी भी हमारे पास ये प्लस का निशान नहीं बना, ठीक है। मैंने आपको पहले बताया था कि हमारे पास ये लोगारिथम हमें 3 बार अप्लाई करना पड़ेगा अगर यहाँ पे हमारे पास सेंटर येलो कलर है, ठीक है। अगर ऑलरेडी हमारे पास ये जो लाइन बनी हुई है तो हमें सिर्फ 1 बार ये लोगारिथम अप्लाई करना पड़ता, ठीक है। तो यहाँ पर हम 1 और बार लोगारिथम अप्लाई करेंगे तो हमारे पास ये प्लस का निशान बन जाएगा, ठीक है। तो दूसरी बार लोगारिथम हमें अप्लाई करने के लिए आपने ये येलो कलर की लाइन अपने सामने हॉरिजॉन्टल वे में रखनी है, ठीक है। अब आप इसको हॉरिजॉन्टल अपने सामने रखेंगे और इसी लोगारिथम को दोबारा अप्लाई करेंगे। F R U R डैश U डैश और F डैश। ये देखें, हमारे पास फर्स्ट स्टेप कंप्लीट हो चुका है। इस फर्स्ट स्टेप में हमारा मकसद क्या था, हमारा टारगेट क्या था कि हमने यहाँ पे प्लस का निशान बनाना था, वो हमने बना लिया है। अब हमारे पास इसका सेकंड स्टेप आएगा, ठीक है। अब फर्स्ट स्टेप हमारा कंप्लीट हो चुका है। सेकंड स्टेप में हम क्या करेंगे, सेकंड स्टेप में हमने यहाँ पे ये रिस्पेक्टिव सेंटर पीसेस के साथ ये कलर मैच करना है। यहाँ पे ब्लू है तो यहाँ पे भी ब्लू होना चाहिए, यहाँ पे पिंक है तो यहाँ पे भी पिंक होना चाहिए, यहाँ पे ग्रीन है तो यहाँ पे ऑलरेडी ग्रीन है, ठीक है। यहाँ पे ऑरेंज है तो यहाँ पे भी ऑरेंज होना चाहिए, ठीक है। तो हम इसको घुमा के चेक करते हैं। ये तो चले हैं इस तरीके से, शायद कोई पोजीशन देखें, हमने इसको घुमाया तो ये 2 कलर्स आपस में मैच कर चुके हैं, ठीक है। ये हो भी सकता है कि 2 कलर मैच ना करें, ठीक है। तो हमें ये लोगारिथम ज़्यादा बार अप्लाई करना पड़े, लेकिन अब हमारे पास ये 2 कलर ऑलरेडी मैच्ड हैं। आपने इसको घुमा के देख लेना है। तो अब हमारे पास इस लोगारिथम को सिर्फ 1 या 2 बार हमें अप्लाई करना पड़ेगा, ठीक है। अब ये जो 2 कलर मैच्ड है ना, आपने इनको किस तरह रखना है, एक आपके लेफ़्ट पे होना चाहिए और एक बैकवर्ड होना चाहिए, ठीक है। ये जो 2 अनमैच्ड कलर है ना, इनको आपने फ्रंट के ऊपर और राइट के ऊपर रखना है। अब हमने कौन सा लोगारिथम अप्लाई करना है, ये लोगारिथम आपने देखना है, आपको स्क्रीन के ऊपर शो हो रहा होगा। R U 2 बार हमने अपर लेयर को घुमाया है, ठीक है। उसके बाद R डैश U डैश फिर R फिर U डैश फिर R डैश और उसके बाद फिर U डैश। अब देखिए, हमारे पास सारे कलर जो है ना वो अपने सेंटर पीसेस के साथ मैच कर चुके हैं, ठीक है। ये 2 ऑलरेडी मैच थे, ये 2 जो मैच नहीं थे वो भी अपने सेंटर पीसेस के साथ मैच कर चुके हैं। ये देखिए, ये हमारे पास सेकंड स्टेप भी कंप्लीट हो चुका है। अब हमारे पास थर्ड स्टेप आएगा। थर्ड स्टेप में हमने क्या करना है,
थर्ड स्टेप में हमने ये वाले पीसेस को देखना है कि क्या ये अपनी करेक्ट पोजीशन के ऊपर है। ये वाले चारों पीसेस, कॉर्नर पीसेस को अब हमने सेट करना है। तो इसको देखने के लिए आपने देखना है, यहाँ पे सेंटर पीस ऑरेंज है, यहाँ पे येलो कलर है और यहाँ पे ग्रीन कलर है। तो यहाँ पे देखें क्या ये तीन कलर्स इस कॉर्नर पीस में है? नहीं, ये जी है, इसके अंदर येलो भी है, ऑरेंज भी है, ग्रीन भी है। तो इसका मतलब है कि ये वाला कॉर्नर पीस अपनी करेक्ट पोजीशन पे मौजूद है। इसी तरीके से इस कॉर्नर पीस को देखेंगे, यहाँ पे पिंक है, यहाँ पे ग्रीन है और यहाँ पे येलो है। तो ये भी कॉर्नर पीस अपनी सही पोजीशन पे मौजूद है। ये कॉर्नर पीस भी अपनी सही पोजीशन पे है और ये कॉर्नर पीस भी सही पोजीशन पे मौजूद है। तो ये इत्तफ़ाक़न हमारे पास चारों कॉर्नर पीस अपनी सही पोजीशन पे मौजूद हैं। अगर ये ये चारों पीसेस अपने कॉर्नर पोजीशन पे मौजूद ना होते तो हम कौन सा लॉगरिथम अप्लाई करते? ठीक है, तो उसके लिए मैं आपको, हम फ़र्ज़ करते हैं कुछ इस तरीके से हमारे पास सिचुएशन होती कि जी देखें, फ़र्ज़ करें हमारे पास कॉर्नर पीसेस कुछ इस तरीके से होते कि ये कॉर्नर पीस, इसके अंदर पिंक कलर है, यहाँ पे पिंक कलर आपको कहीं पे नज़र नहीं आ रहा। तो इसका मतलब ये कॉर्नर पीस अपनी सही पोजीशन पे मौजूद नहीं है। ठीक है, तो इसमें देखें ऑरेंज कलर है और ऑरेंज कलर आपको तीनों साइडों में कहीं पे नज़र नहीं आ रहा। तो इसका मतलब ये कॉर्नर पीस भी अपनी सही पोजीशन पे मौजूद नहीं है। ठीक है, इस कॉर्नर पीस को देखो, यहाँ पे ग्रीन कलर हमें तीनों तरफ कहीं पे भी नज़र नहीं आ रहा। इस कॉर्नर पीस के अंदर पिंक होना चाहिए था, येलो होना चाहिए था और ब्लू होना चाहिए था। तो इसका मतलब ये कॉर्नर पीस अपनी सही पोजीशन पे मौजूद नहीं है। इसी तरीके से इस कॉर्नर पीस को देखो, इसके अंदर येलो कलर, ब्लू कलर और पिंक ऑरेंज कलर है। तो ये कॉर्नर पीस अपनी सही पोजीशन पे मौजूद है। बाकी जो है कॉर्नर पीस अपनी सही पोजीशन पे मौजूद नहीं है। तो जो कॉर्नर पीस अपनी सही पोजीशन पे मौजूद है, लेकिन हमारा काम सिर्फ इसको टर्न करना है। फ़िलहाल हमारे पास ये हमारा मकसद है कि हम इन कॉर्नर पीसेस को इनकी सही पोजीशन पे ले आए। टर्न करने के लिए हमारे पास चौथा जो है ना वो लॉगरिथम होगा, वो हम बाद में अप्लाई करेंगे। तो हम यहाँ पे ये जो कॉर्नर पीस सही पोजीशन पे है, इसको आपने अपने राइट साइड पे रखना है और आपने ये लॉगरिथम अप्लाई करना है। कौन सा है जी? इस तरीके से L डैश U R U डैश L U R डैश और U डैश। ठीक है, अब हम चेक करते हैं कि क्या ये कॉर्नर पीसेस अपनी सही पोजीशन पे आ चुके हैं। तो ये कॉर्नर पीस तो ऑलरेडी अपनी सही पोजीशन पे था, ये अभी तक अपनी सही पोजीशन पे नहीं आया। ठीक है, ये कॉर्नर पीस भी अपनी सही पोजीशन पे मौजूद नहीं है, ये कॉर्नर पीस भी अपनी सही पोजीशन पे मौजूद नहीं है। जिसका मतलब अभी हमें दोबारा से वही लॉगरिथम अप्लाई करना पड़ेगा। तो हम दोबारा अप्लाई करते हैं, L डैश U R U डैश L U R डैश और U डैश। दोबारा से हमने लॉगरिथम अप्लाई किया। अब दोबारा चेक करते हैं कि क्या ये कॉर्नर पीसेस अपनी सही पोजीशन पे आ गए हैं या नहीं है। तो देखें, यहाँ पे ग्रीन है, येलो है और ऑरेंज है। तो ये तीनों कलर इसके अंदर मौजूद हैं। तो इसका मतलब ये कॉर्नर पीस अपनी सही पोजीशन पे मौजूद है। यहाँ पे देखें, इस कॉर्नर पीस के अंदर यहाँ पे पिंक है, यहाँ पे ग्रीन है और येलो है। ये भी कॉर्नर पीस अपनी सही पोजीशन पे मौजूद है। और ये कॉर्नर पीस तो बिल्कुल सही पोजीशन पे भी है और सही तरीके से भी है, अपनी सही ओरिएंटेशन में मौजूद है। तो अब हमारे पास 3 स्टेप जो है ना वो कंप्लीट हो चुके हैं। चौथे स्टेप में हमने क्या करना है? चौथे स्टेप में अब हमने सिर्फ इनको कॉर्नर पीसेस को टर्न करना है। टर्न इस तरीके से करना है कि येलो ऊपर आ जाए, ऑरेंज इस तरफ आ जाए और ब्लू इस तरफ आ जाए। ठीक है, इसी तरीके से ग्रीन को हमने इस तरफ लाना है और ये येलो कलर को ऊपर लाना है और ऑरेंज कलर को राइट साइड पे लाना है। ठीक है, इसी तरीके से हम इस कॉर्नर पीस को भी हम सही तरीके से ओरिएंट करेंगे। इसके लिए आपने क्या करना है, आप जो मतलब ये कॉर्नर पीस अपनी सही पोजीशन पे है, इसको हमने अपने पीछे वाली साइड पे रखना है। ठीक है, जो सही पोजीशन पे मौजूद नहीं है, ठीक है, उसको आपने अपने सामने की तरफ राइट साइड पे रखना है। ठीक है, फिर आपने कौन सा लॉगरिथम अप्लाई करना है? R डैश D R और D डैश। ठीक है, ये लॉगरिथम आपने अप्लाई करते जाना है। ठीक है, ये एक बार हमने लॉगरिथम अप्लाई कर दिया, हमने इस लॉगरिथम को तब तक अप्लाई करना है जब तक ये कॉर्नर पीस अपनी सही ओरिएंटेशन में ना आ जाए। दोबारा हम R डैश D R और D डैश। ठीक है, R डैश D R और D डैश। ठीक है, उसके बाद R डैश D R और D डैश। ठीक है, अब देखें ये कॉर्नर पीस अपनी सही पोजीशन पे सही ओरिएंटेशन में आ चुका है। अब आपने यहाँ पे जो एहतियात करनी है, आपने इस रूबिक क्यूब को टर्न नहीं करना, आपने किसी तरफ इसको मूव नहीं करना। जिस तरीके से है, जो फेस आपके सामने है उसी फेस को अपने सामने रखते हुए सिर्फ अपर लेयर को घुमा के जो कॉर्नर पीस अपनी सही ओरिएंटेशन में नहीं है उसको फिर अपनी राइट साइड पे ले आना है। ठीक है, अब दोबारा वही लॉगरिथम अप्लाई करेंगे, R डैश D R और D डैश, R डैश D R और D डैश, R डैश D R और D डैश, R डैश D R और D डैश।
ठीक है। अब देखें ये कॉर्नर पीस भी अपनी सही पोजीशन पे सही ओरिएंटेशन में आ चुका है। इसके बाद आपने वही दोबारा एहतियात करनी है कि आपने इस रूबिक क्यूब को घुमाना नहीं है। आपने ये जो सही ओरिएंटेशन में नहीं है इसको आपने अपने सामने ले आना है, इसको घुमा के, ठीक है, अपनी राइट साइड पे ले आना है और इसके ऊपर दोबारा यही लोगारिथम अप्लाई कर देना है। आर डैश डी आर और डी डैश, आर डैश डी आर और डी डैश, आर डैश डी आर और डी डैश आर। तो देखें जी, अब हमारे पास ये जो है कॉर्नर पीस अपनी सही पोजीशन पे आ चुका है। अब हम सिंपली इसको घुमा के इसको अपनी जो है ना वो पोजीशन पे सेट कर देंगे। अब देखें ये हमारे पास रूबिक क्यूब मुकम्मल तौर पे बन चुका है। ये देखें ये बहुत ही आसान वे में मैंने आपको मुकम्मल रूबिक क्यूब बनाने का तरीका सिखा दिया है। अगर फिर भी किसी को इसमें किसी किस्म का कोई मसला या प्रॉब्लम है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, ठीक है। आपने करना क्या है, चैनल को सब्सक्राइब कर देना है, अपने दोस्तों के साथ शेयर